रही है, सरकार पल्ला झाड़ रही है लगातार। ये देखिए, कोडीन कफ सिरप से और इसके भ्रष्टाचार से सरकार ध्यान भटकाकर वंदे मातरम को पे चर्चा ला रही है। वंदे मातरम की चर्चा से क्या मतलब है? कोडीन कफ सिरप पे चर्चा कराइए, इतना गंभीर विषय है, हजारों करोड़ के घोटाले और भ्रष्टाचार का मामला है। इससे सरकार के कई नेता इसमें सम्मिलित पाए जा रहे हैं तथाकथित रूप से। और आज भारतीय जनता पार्टी के लोग ध्यान को भटकाने के लिए वंदे मातरम को ले आ रहे हैं। वंदे मातरम क्या कभी इन्होंने आज़ादी से पहले गाया? वंदे मातरम क्या इन्होंने कभी आज़ादी के बाद गाया? ये बताइए, वंदे मातरम से क्या मतलब है इनका?